चला प्लेटफॉर्म पे तो थोड़ा जा रहेगा वो इधर जमा करिए देखो ये ना होगा हाथ दो नाट से नाट खोल के ये ले जा करूँगा कितना चक्की जिंदे ਵਿੱਚ चैन चल जा करूँगा कटना हुए होए ਇਹਨੂੰ ਚੱਕ ਕੇ क्लच देखो कितना चक्की है पूरे पक्के एकदम से लाए हुए हैं अभी दिखा लेंगे आज मैंने भी काम करना बाकी फिर भी अच्छा रहता है
ਵੀ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤਿਆਰ ਹੋ ਚੱਲਿਆ, ਤਕਰੀਬਨ ਬਸ ਹੋ ਹੀ ਚੱਲਿਆ। ਇੱਕ ਪੱਤੀ ਤਾਂ ਹੈਗੀ, ਆਪਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਬਣੀ ਤੇ ਇਹ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲਾਉਣਾ ਸਪੋਰਟ। फिर जो मरदार लावांगे उन्होंने सपोर्टा रहनियां इधरली साइड जी लगनी। हाँ अपना देखो कंप्लीट हो गया दोनों पैर का, ठीक है। हाँ देखो इधर लाइन बढ़िया काम कर रहे हैं, ठीक है। हाँ देखो ब्रेक बढ़िया काम कर रहे हैं, ठीक है। देखो हाँ पत्ती आप कट देनी है, कहने का कोई काम नहीं रहेगा, ब्रेक ने इतने कट देना, चला देना टंका। हाँ जहाँ ओके हो गया तो इधरली साइड वाला भी जहाँ डन हो गया, ये अपने कंप्लीट हो गया। बहुत मजबूत है ये, पूरा पैर देख देखिए। हाँ देखो तुम दिखाई देनी, ठीक है। जमा हो गया है क्योंकि किधरों पै गया ना खिच कुछ इधरों आ गया तो हम अपना अगला पार्ट आऊगा जोड़ा कि इनके फुट स्टैप चढ़ने वास्ते लगने हैं, क्योंकि उच्चा बहुत हो गया अगे ना। अगे सीगा इस जगह पर तो इतने अपना पता ही इतने चढ़ने की लोड़ ही नहीं, थले नाल 1.5 फुट का फर्क है। पर हुणे फुट तां चुक्या जा चुका है, ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ 2 ਹੀ ਲਾ ਦਾਂਗੇ ਫੁੱਟ ਸਟੈਪ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਲੱਗ ਜੂਗਾ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ, ਆਹ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਜਮਾਂ ਸਾਹਮਣਾ, ਇੱਕ ਲੱਗ ਜੂਗਾ ਇੱਥੇ। 2 ਫੁੱਟ ਸਟੈਪ ਲੱਗਣਗੇ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਅੱਗੇ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਕਿਵੇਂ ਲਾਉਣੇ ਆਪਾਂ, ਤੇ ਬਣੇ ਰਹੋ ਆਪਣੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਨਾਲ। ਓਕੇ ਜੀ, ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ।